बातासिया लूप सुनते ही क्या आपके दिमाग में टॉय ट्रेन का इमेज आता है? ये जगह एक सुंदर सीनिक स्पॉट के अलावा एक वॉर मेमोरियल भी है। यहाँ उन सभी गोरखा सोल्जर्स के नाम मौजूद है जो वॉर्स में शहीद हुए हैं। बातासिया लूप की एंट्री फीस 30 रुपीज है। यहाँ रेल लाइन के दोनों तरफ कई सारे लोकल लोग वुलन एंड हैंडीक्राफ्ट सेल करते हैं और यहाँ ट्राइबल ड्रेस पहन के फोटो भी खिंचवा सकते हो। अगर मौसम साफ होता तो यहाँ से कांचनजंगा भी दिखता। ये सब देखते ही देखते हमें ट्रेन की आवाज सुनाई दी और फिर होती है टॉय ट्रेन की एंट्री, जिसके लिए हर कोई दिल थाम के खड़ा था। यहाँ पे टॉय ट्रेन के रुकते ही सब दौड़ते हैं इसके साथ फोटो खिंचवाने के लिए।